कैसे आप लोग। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक KDM का ब्लूटूथ स्पीकर का मॉडल नंबर है SP19919119। और इसकी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। का वायरलेस वर्जन है 4.2 और ट्रांसमिटर डिस्टेंस 10 मीटर और आउटपुट 3 वाट का स्पीकर है और वोल्टिंग वोल्टेज हमारा और ये 5 वोल्ट पर वर्क करता है। और बाद चार्जिंग टाइम और प्ले टाइम यानी 2 घंटा चार्ज करने पर लिए 3 घंटा प्ले टाइम देगा। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले मिलता है हमको एक छोटा सा बॉक्स, देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो गाइस इसमें हमारा माइक्रो यूएसबी केबल मिल जाता है जिससे आप इस ब्लूटूथ स्पीकर को चार्ज कर सकते हैं। और ये हमारे स्पीकर देख लेते हैं। और स्पीकर का लुक एंड डिजाइन बहुत ही कमाल का है। हमारे ऊपर है 4 बटन कंट्रोल का मिल जाता है और नीचे हमारा साउंड रेडिएटर है। तो चलिए एक बार इसको साउंड टेस्टिंग करते हैं। Welcome to KDM Music World. Bluetooth device is ready to connect. The Bluetooth device is connected successfully. तो चलिए एक सॉन्ग प्ले करते हैं। तो फ्रेंड्स आवाज़ बहुत ही मस्त है। फ्रेंड देख सकते हैं बेस कितना बढ़िया दिया है। तो आज के लिए इतना फ्रेंड्स। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स।